बहुत पुराने समय की बात है। एक घने जंगल के किनारे एक विशाल हवेली थी। वो हवेली कई सालों से वीरान पड़ी थी। लोग कहते थे कि रात होते ही वहां अजीब आवाजें आती हैं। कभी कोई रोता हुआ सुनाई देता, तो कभी खिड़कियां अपने आप खुलने लगती। गांव वाले उस हवेली के पास जाने से भी डरते थे। उसी गांव में वीर नाम का एक बहादुर युवक रहता था। उसे रहस्यमयी चीजों के बारे में जानना बहुत पसंद था। एक रात गांव के मुखिया ने कहा, फिर से हवेली से रोने की आवाज आई है। लगता है वहां कोई भूत है। सभी लोग डर गए, लेकिन वीर बोला। आज सच पता लगा कर रहूंगा। उसने एक लालटेन उठाई और रात के अंधेरे में हवेली की तरफ चल पड़ा। जंगल में तेज हवा चल रही थी, पेड़ हिल रहे थे और उल्लू की आवाज गूंज रही थी। जैसे जैसे वीर हवेली के पास पहुंच रहा था, वातावरण और डरावना होता जा रहा था। हवेली का बड़ा दरवाजा अपने आप खुल गया। अंदर चारों तरफ धूल जमी थी। दीवारों पर पुराने चित्र लगे थे। अचानक ऊपर से किसी के चलने की आवाज आई। थक। वीर धीरे धीरे सीढ़ियां चढ़ने लगा। तभी उसे लाल सफेद कपड़ों में एक डरावना साया दिखाई दिया। साया जोर जोर से रो रहा था। वीर डर गया, लेकिन उसने हिम्मत करके पूछा, तुम कौन हो? मैं इस हवेली का पुराना रखवाला हूँ। वर्षों पहले कुछ लालची लोगों ने यहाँ छिपा खजाना चुराने की कोशिश की थी। तभी से मेरी आत्मा यहाँ भटक रही है। इतना कहते ही अचानक तेज हवा चलने लगी और पूरे कमरे में मोमबत्तियां अपने आप जल उठीं। तभी वीर की नजर एक टूटे हुए कमरे पर पड़ी। वहां जमीन के नीचे एक पुराना संदूक छिपा था। लेकिन जैसे ही वीर ने संदूक खोला, पूरी हवेली कांपने लगी। बाहर बादल गरजने लगे। संदूक के अंदर सोना नहीं, बल्कि एक पुरानी पवित्र पुस्तक थी। पुस्तक में लिखा था, जो लालच छोड़कर सच्चाई का रास्ता चुनेगा, वही इस आत्मा को मुक्त कर सकेगा। वीर ने वो पुस्तक उठाई और जोर से प्रार्थना करने लगा। अचानक हवेली में तेज सुनहरी रोशनी फैल गई। रोता हुआ साया धीरे धीरे मुस्कुराने लगा और हवा में गायब हो गया। हवेली पूरी तरह शांत हो गई। अगले दिन वीर ने सारी बात गांव वालों को बताई। लोगों का डर खत्म हो गया। फिर उस हवेली को दोबारा सुंदर बनाया गया। लेकिन आज भी लोग कहते हैं कि पूर्णिमा की रात हवेली की खिड़कियों में हल्की सुनहरी रोशनी दिखाई देती है।